क्या आपको पता है बटरफ्लाई का असली नाम फ्लैटर बी था। हाँ, सही सुना आपने, फ्लैटर बी, जो बाद में लोगों ने बोलते बोलते बटरफ्लाई बना दिया। ओल्ड इंग्लिश में फ्लटरबाई का मतलब था फड़फड़ाने वाला जीव। ये बात तो बनती है ना? सरप्राइजिंग फैक्ट, कुछ लोगों का मानना है कि मिडिल इंग्लिश में लोग इसे बटरफ्लाई कहने लगे क्योंकि इसके पंखों पर मक्खन, बटर जैसे रंग होते हैं। आपका ख्याल क्या?